ओके चलो, तो इट्स टाइम टू लीव फ्रॉम दापोली तो अभी आ जाएंगे गणेशगुड़े। लेडीज एंड जेंटलमैन, बॉयज एंड गर्ल्स, वेलकम बैक टू माई चैनल। आई हैव अभिनव विद मी, हु वाज शेयरिंग रूम विद मी। सो हम दोनों ही बस जो लेट हो चुके हैं भी। अब बस यहाँ पे कुछ बोलने वाला है नहीं कोई, इसलिए चल रहा है अपनी अपनी मर्जी से। लेकिन अगर कोई बोलने लगे तो वाट लग सकती है बॉस, ठीक है। आज लेट हो गया थोड़ा, फिर से उठ के फिर से सो गया। आई वॉज ऑन टाइम। सो चलो, वी आर ऑल डन, ऑल सेट। अभिनव डन? Hey, hi. हाय, डन everything? Done. Right? Let's go, bro. Okay. And what about the shoes? JD के. JD के फाइन। JD तो यहाँ का सब करता धरता, अभी वो खुद आएगा यहाँ लेने। ठीक है चलो। एंड ये डोर के आगे ये व्यू था, लेट मी शो यू। हे गिरी दादा, गुड मॉर्निंग। गुड मॉर्निंग अरुण, गुड मॉर्निंग। गुड मॉर्निंग गाइस। क्या है आज? पोहा तो लग रहा है। Okay, so we have got goodies from detour। हर बार मिलता है, इस बार थोड़ा ज़्यादा मिला है तो उसकी खुशी अलग ही है। मेरा ये वाला है, गुड स्टफ। प्लान इज फ्रॉम योर विल गेट आउट टू दापोली में, जहाँ पे हम सब रुके थे उस सर्कल पे, उसके पहले ही पेट्रोल पंप में देखा रहे। चलो, so the briefing has been done. Time to leave from Dapoli and probably will be going some of the beaches like Guhagar, Ganpatipur and all. So वहाँ से आगे 2 बार जेटी में जाना है। बाइक्स लोड कर दिए, मतलब बाइक जेटी में डालना है, जेटी से बाहर निकालना है 2 बार। एंड द डेस्टिनेशन फॉर टुडेज विल बी Ganeshgule. Okay, come on. Yeah, bro. Yo, let's ride. Chalo, time to leave. And the name of the hotel was Sagar Savli at Karde Beach.
कैमरा मेट्स कैमरा कैमरामैन विकी के साथ सात का संवाददाता सात कादरी अवंतिका पे हाय तुझं नाव काय? नाव बोल नको कुठे चालला? नाव नाही बोल नाव नाही बोलत. हा बोल नाही बोलत तुला. Okay, so we are here at जेटी. जेटी जिसका नाम है अवंतिका, और अवंतिका से हम लोग जा रहे हैं, लाइक आज जो रूट है हम लोग जा रहे हैं गणेशगुले, बट यहाँ से शायद अभी जयगढ़ जाएंगे. तो जयगढ़ पे भी जेटी है. नॉट दैट श्योर कि हम लोग कहाँ जा रहे हैं. तो अच्छा हुआ थोड़ा ब्रेक मिल गया, गाड़ी चला चला के, बाइक चला चला के. गुड. चलो हो गया राइड. सिर्फ 1 मिनट के लिए, बस वहाँ से स्टार्ट हुई, 1 मिनट में पहुँच गए. बस ये शोर से वो शोर जाना था बस. चलो फिर बाइक निकालना है. ओके, सो वी आर डन विद द जेटी, फर्स्ट जेटी. अभी और एक है, उस पर भी जाना है. 1 मिनट की जेटी थी वो. Guhagar ST stand. Yes.
Okay, so we came here at Thavasal ना, Thavasal जेटी, और यहाँ से अभी जेटी पकड़ के जाएंगे। कहाँ पे जाएंगे? अभी जयगढ़ जाएंगे। एंड सीन ये हुआ कि मैं और 2 बाइक्स मतलब राइडर्स हम लोग पहले पहुँच गए, जस्ट एक 10-15 मिनट पहले, और हमारे बाकी के राइडर्स, रेस्ट ऑफ द राइडर्स थोड़े मिस रूट हो गए, तो वो अब भी लौटे। एंड वो मिस रूट की वजह से हमारा जो जेटी था वो आपने देखा सामने से चला गया। सो अभी नेक्स्ट जेटी इज आफ्टर, या इट्स नेक्स्ट फेरी इज आफ्टर 1 आवर। तो देखो अभी लौट रहे हैं, 1 घंटा रिलैक्स आराम करेंगे यार, मज़ा आ रही है। ओके, सो 1 मोर एंड द लास्ट फेरी राइड, फिर इसके बाद जाएंगे जयगढ़। जयगढ़ से विल गो टू गणपतिपुरे आई होप, बिकॉज धूप बहुत निकली है एंड सबको भी भूख भी लगी है। तो गणपतिपुरे होपफुली होगा, अगर नहीं तो फिर सीधा जाके वाया रत्नागिरी एंड विल गो टू गणेशगुले। चलो।